गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। आपके सामने हम लोग बायोलॉजी का कुछ परफॉर्म करने वाले हैं। दिस बायोलॉजी क्विज कंसिस्ट्स ऑफ थ्री पार्ट्स। फर्स्ट राउंड इज बैक टू बैक, सेकंड राउंड इज रैपिड फायर एंड थर्ड राउंड इज बजर राउंड, राइट। फर्स्ट राउंड इज कंसिस्ट ऑफ 40 क्वेश्चन एंड सेकंड राउंड इज कंसिस्ट ऑफ 80 क्वेश्चन एंड थर्ड राउंड इज कंसिस्ट ऑफ 10 क्वेश्चन। ओके, बेस्ट ऑफ लक फॉर द क्वेश्चंस। Now we are going to start the question. So first round. Each and every student have only 5 questions. हमारा actually first round. So we will start from the table number 1. Okay? Table number 1. So here is the first question. During the process of photosynthesis, carbon dioxide is Option number D is the right answer. Please add the 4 marks. Okay. ये आ रहा है? दिख रहा है सबको? जूम करने की जरूरत नहीं है। Okay. Second question. Choose the correct statement for the process of respiration. Option number B. Okay, right answer. Table number 3. Option number A is the right answer. Table number 4. Select the correct option which is related to the movement of food through isosceles. Option number B is a right answer. Option number B is the right answer. Moving to the table number 5. And the question is, which is the vestigial part of the human alimentary canal? Which is the vestigial part of the human alimentary canal? B is the wrong answer. Please minus the 1 mark. Table number 6. Which is the first step of photosynthesis? A is the right answer. Please give the 4 marks. Okay. Table number 7. Which gland in the human body secretes digestive enzyme as well as hormone? Option number A is the right answer. Please give the 4 marks of table number 7. And moving to the table number 8. Aquatic animal and plants are able to survive in water because. Yes. Aquatic animal and plant are able to survive in water because. There are the 4 options. Option number D is the right answer. Please give the 4 marks to the table number 8. Now we are moving to the table number 1. Okay. The water lost by transpiration is? A. A is the right answer. सब तैयार करके आए हैं, बहुत बढ़िया लग रहा है। Table number 2. Plant X is a vascular and invasive plant species that grows densely over the surface of a lake at a very high rate. Due to pollution in water, it has been linked to oxygen depletion of the water in spite of the fact that it is photosynthetic. Which of the following account for this contradiction? Option number B is a wrong answer. Option number A is the right answer. Moving to the next table number 3. Birds and mammals have
बी ऑप्शन नंबर डबल एंड ओपन टाइप ऑफ सर्कुलेशन रॉन्ग आंसर माइनस वन मार्क यस अभी तो टेबल नंबर फोर द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इन अ किडनी इज इक्वल टू द नंबर ऑफ बोमेन कैप्सूल सी द ऑप्शन ए ऑप्शन नंबर ए ओके गोइंग टू द नेक्स्ट टेबल नंबर फाइव क्वेश्चन नंबर 13 विच ऑफ द स्टेटमेंट इज करेक्ट रिगार्डिंग आई रिगार्डिंग आई ऑप्शन नंबर सी सेग्रीगेटेड बाय लीवर इन स्टोर्ड इन कॉन्वेटर इज द राइट आंसर Moving to the table number 6, if salivary amylase is lacking in the saliva, which of the event in mouth will be affected? A. A. Protein breakdown into amino acid. बिल्कुल गलत जवाब है. Please minus the one mark of table number 6. Start breakdown into sugar. कई बार बताया गया है क्लास में. Okay. सबसे इजी क्वेश्चन है फोर यही है व्हाट प्रिवेंट्स बैक फ्लो ऑफ ब्लड ड्यूरिंग कॉन्ट्रैक्शन ऑप्शन ए ऑप्शन नंबर ए इज द राइट आंसर मूविंग टू द टेबल नंबर 8 द करेक्ट पाथ ऑफ यूरिन करेक्ट पाथ ऑफ यूरिन रेस्पिरेशन के लिए कौन सा स्टेटमेंट सही है A. A. A is the wrong answer. Please cut the mark. Alveoli. B option right here. Yes. Table number 2. Choose the event that does not occur in photosynthesis. Aisa event jo photosynthesis ka nahi hai isme. Option number C. Option number C. Oxidation of carbon to carbon dioxide is the right answer. Please give the 4 marks. Choose the form in which of the plant absorb nitrogen from the atmosphere. Table number 3. Option number B. Nitrates and nitrate. Right answer. Okay. Moving to the table number 4. Question number 20. Rajiv was absent in the class. Option number A. Option number A. Padha bhi hai? Ye sahi? Achha. राइट आंसर पहले क्वेश्चन को पढ़ा करो फिर उसके बाद दिया करो जल्दबाजी नहीं द ट्रांसपोर्ट ऑफ पॉलीक्यूलर टेबल नंबर 5 ट्रांसपोर्ट ऑफ सोल्युबल प्रोडक्ट्स ऑफ फोटोसिंथेसिस इज कॉल्ड ट्रांसलोकेशन एंड इट अकर्स इन द पार्ट ऑफ द वैस्कुलर टिश्यू कॉल्ड ऑप्शन नंबर सी यस राइट आंसर प्लीज गिव द 4 मार्क्स टू द टेबल नंबर 5 Table number 6. Mammals are said to have double circulation. It means. Who is buzzing? Table number 6. D. D is the wrong answer. B minus the one mark of table number 6. Okay. Moving to the table number 7. Choose the correct answer from the alternative given. Blood flows through blood vessels because of blood vessels में blood move करता है. Option number B. Establishment of pressure gradient. Right. Please give the 4 marks to table number 7.
Okay, moving to the next question. And question goes to table number 8. The instrument used to hear heart sound is? C. C, stethoscope. Why not sphygmomanometer? Sphygmomanometer. Heart? नहीं दिख रहा। अब देखो। ऑप्शन नंबर डी। ऑप्शन नंबर बी। स्टेथोस्कोप सही है। सही, इनका आंसर काट दिया जाए। पहले इन्होंने कहा स्टेथोस्कोप, बाद में बताया स्पीगमोमैनोमीटर, कंफ्यूज है ये पूरी तरीके से। ऑप्शन कट करिए, नंबर कम करिए। वही मैं देख रहा हूँ, कंफ्यूजन है कि नहीं तुम्हारे अंदर। Okay, moving to the table number 1. Which of the following statement about autotroph is correct? Incorrect. Incorrect बताना है. C. C. They convert carbon dioxide and water into carbohydrate in the absence of sunlight. Is the right answer? Please give me 4 marks. Okay, moving to the table number 2. And the question number is 26. Which of these reactions occur in photosynthesis? कौन सी इसमें reaction है जो photosynthesis में होगी? Option number A is the right answer. Please give the 4 numbers. Okay. Moving to the table number 3. Question number 27. Which of the following statement is not correct? There are 4 options. Not correct. ऑप्शन नंबर बी, द एक्सक्रीटरी यूनिट ऑफ फ्लैट वॉर्म आर फ्लेम सेल, ये तो सही है। द ट्रैकीट्स एंड वेसल्स, नेफ्रिडिया कहाँ होता है, जो नेफ्रॉन होता है, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। इसका मतलब इनका गलत हो गया। माइनस करिए नंबर में। माइनस थ्री। ओके बस। टेबल नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 28, यस, इन रिस्पिरेशन एयर पासेस थ्रू। ऑप्शन नंबर बी इज द राइट आंसर। प्लीज गिव द 4 मार्क्स टू टेबल नंबर 4। मूविंग टू द टेबल नंबर 5। टेबल नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 29, यस, रॉ मटेरियल रिक्वायर्ड इन द ऑटोट्रॉफ मोड ऑफ न्यूट्रिशन इन्वॉल्व्स कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर, सेकंड क्लोरोफिल, थर्ड नाइट्रोजन एंड डी सनलाइट। क्या कॉम्बिनेशन बनेगा इसका, जल्दी करिए। ऑप्शन नहीं दिख रहा, अब दिख रहा है। ऑप्शन नंबर सी इज द राइट आंसर। प्लीज गिव द 4 मार्क्स टू टेबल नंबर 5। मूविंग टू द टेबल नंबर 6। टेबल 30 का क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा है, प्लीज सॉल्व करें इसे अच्छे से पढ़ने के बाद। यस, इमेज शो कर रहा है कुछ। व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम राइट वेंट्रिकल ऑफ द हार्ट? A. A option is the right answer. Please give the 4 marks to table number 6. Moving to the table number 7. Okay. Lack of oxygen in muscles often leads to cramps among the digiters. This result due to the conversion of pyruvate to ethanol, conversion of pyruvate to glucose, non-conversion of glucose to pyruvate, conversion of pyruvate option to lactate. Option number D. Option number D is the right answer. Please give the 4 marks to table number 7. Moving to the table number 8, a few drops of iodine were added to the rice water, the solution turned blue-black in the color. This indicates that rice water contains, yes. चावल के पानी में थोड़ा iodine डाला, blue आ गया color, बताइए क्यों? D. D option is the right answer. Moving to the table number 1. Single circulation, blood flow through the heart once during one cycle of passage through the body is exhibited by first, second, third, bataiye. B is the right answer. Okay, yes, B is the right answer. Table number 2, अच्छे से read कर रहे हैं, passage अच्छे से read कर रहे हैं। ऑप्शन नंबर सी।
कार्बन डाइऑक्साइड इज एक्सहेल्ड ड्यूरिंग रेस्पिरेशन राइट आंसर प्लीज गिव 4 मार्क्स टेबल नंबर 3 द इमेज शोज द ब्रेड माउंट ऑन अ ब्रेड हाउ दीज फंगाई ऑब्टेन न्यूट्रिशन ऑप्शन नंबर सी बाय ब्रेकिंग डाउन द न्यूट्रिएंट्स ऑफ ब्रेड एंड देन अब्सॉर्बिंग राइट आंसर प्लीज गिव 4 मार्क्स नाउ मूविंग टू द 36 क्वेश्चन नंबर एंड टेबल नंबर 4 अच्छे से क्वेश्चन देखना As student perform an experiment using balsam plant with intact stem, leaves, roots and flower. The plant was kept in a test tube containing EOC solution, pink color dye. The test tube mouth was covering using cotton plug as shown. Sir, option number B. Water moves through the xylem in the plant. Is the right answer? Please give the 4 marks to table number 4. Now moving to the question number 37 and table number 5. Which is the correct sequence of part in human alimentary canal? Option number D. Mouth, esophagus, stomach, small intestine. Small intestine. पहले आएगा. Wrong. Small intestine पहले ही आएगा. Okay. हाँ. Sorry. Small intestine. Right answer. I think I'm too low. चलिए चूज द करेक्ट पाथ ऑफ यूरिन इन योर बॉडी नेक्स्ट सी किडनी यूरेटर यूरिनरी ब्लैडर एंड यूरेथ्रा इज द राइट आंसर यस टेबल नंबर 8 द स्टूडेंट सेट अप एन एक्सपेरिमेंट टू स्टडी द रोल ऑफ एंजाइम इन डाइजेस्टिव फूड Option number D. Test tube PS, HCl will activate pepsin or breakdown of protein. Yes, right answer. Please give the 4 marks to table number 8. Last question is, if salivary amylase is lacking in the saliva, which of the following event in the mouth cavity will affect it? Option number B. Okay. Yes, right answer. कितने क्वेश्चन तक टोटल हो गए प्लीज काउंट फाइव हो गए ना फाइव ईच हो गए ठीक प्लीज मार्क्स दिखाएं सबके राज मौर्या 15 मार्क्स मजहर 15 मार्क्स प्रशांत 10 अनुज 20 मार्क्स उमेरा 15 मार्क्स शाइस्ता 10 मार्क्स प्रगतिशा 20 मंजशा 15 मार्क्स खैर और अच्छी परफॉर्मेंस चल रही है नेक्स्ट राउंड में चलते हैं और देखते हैं कि क्या परफॉर्मेंस रहेगी अगला राउंड में सब में 10 क्वेश्चंस आएंगे ईच ठीक है तो उसको आपको करना है राइट किसमें डाला हुआ सी बी एस ई स्कूल वो साइड में अच्छा ही हाँ फर्स्ट बॉय वो पढ़िएगा ठीक है चलिए भाई सर साउंड नहीं आ रहा है आ रही है हेलो बोलिए हेलो सही आ रहा वो पॉकेट में देखिए तार निकल गया तार को बढ़िया से डालिए उसमें हेलो लाइट जल रहा है उसमें लाइट हां लाइट इतने मिनट में सिर्फ 3 मिनट में ठीक है और टाइमिंग मेरे दिमाग में चल रही है तो काम किधर से आएगा नहीं सर वो साइड में अब वो निकला है ना बीच में राइट ये नहीं ऊपर ओके द स्पीड ऑफ द मल्टी प्रोसेस इन ब्रीविंग इंडस्ट्री टू ग्रोथ हार्मोन यूज्ड इन ब्रीविंग इंडस्ट्री में कौन सा हार्मोन यूज किया जाता है ग्रोथ हार्मोन है ए ब्रीविंग इंडस्ट्री में मार्टिंग प्रोसेस के लिए आईरी माइनस के लिए ना एक क्वेश्चन का लेफ्ट हो गया ना
आओ Which of the following is synthesized in very small amount? Sometimes it's extracted, polarized, or transported in unidirectional manner from where they synthesize are two other parts. Option number B. Synthesized तो नहीं होता, गलत है ये. Plant growth and regulator, plant hormone. Minus करिए sir इनका. ये बोल रहे हैं. The discovery of auxin is traced back to the work of Charles and Francis. Yes. किसके बारे में बात की मैं? Charles and Francis. Option number C is the right answer. If you see a tiger running towards you and you felt that your respiration and heartbeat had started increasing, and then you started running, which hormone has been responsible for this? C option, cortisol gland. On in all right. Minus three, sir. Which of the following hormone is not growth promoter? Option number D is the right answer. Okay. Embryo maturation is favored by. Embryo maturation. अक्सर वाली बातें से ध्यान आ रही होंगी ना तो हाँ embryo maturation is favored by C माइनस करिए सर IAA indolecithic acid auxin का synthetic form reflex action is reflex action option number D stimulus sensory motor response. Right answer. Choose the correct answer from the alternative given. Yes, the mitotically active hormone producing cell are. कहाँ पे बहुत ज़्यादा mitosis होगी? Cell division सबसे fast कहाँ पे होगा? Option number D. Cortex में. Minus करिए सर. Meristem. Meristematic tissue. Growth हार्मोन प्रमोट क्या प्रमोट करेगा इसमें ऑप्शन नंबर डी बी बी सेल डिवीजन राइट आंसर जियोट्रॉपिक रिस्पॉन्स ऑफ रूट इज ड्यू टू आई हैव बोथ ऑन अपर साइड जियोट्रॉपिक अपर अपर ऊपर की तरफ बोल रहे हैं नीचे की तरफ तो ये ऊपर क्यों बोल रहे हो पी वाला क्यों बोल रहे हो माइनस करिए सर इनका लेफ्ट हो गया टेंड्रिल्स एंड ट्विनर्स कम इन कॉन्टेक्ट विद द सपोर्ट विद देयर सपोर्ट बाय मींस ऑफ सी थिग्मोट्रोपिज्म राइट आंसर Choose the correct answer from the alternative given. The plant hormone that causes cell elongation. Option number B. Cell elongation. Yes. Right answer. Conversion of flower to fruit is an example of. Option number D is the right answer. Which of the following correct explanation? Hydrotropism. Movement of towards water is the right answer. Which of the following hormone is toxic to plant in large concentration? Large concentration में वो toxic हो जाएगा. कौन सा है बताओ? Ethylene, auxin, cytokinin, gibberellin. Ethylene. Wrong answer. In plant, auxin plays a role in yes, right answer
Which of the following is a chemical messenger that is produced from one part of the body but affects a different body region? Endocrine gland. Is the right answer? Okay. 16. The hypothalamus regulates. क्या regulate करेगा इसे? Body temperature. Body temperature. Okay. Why not glandular secretion, heart rate? Why? Yes. Is the right answer? Okay. Let's take a call. Which is the longest part of the neuron? Axon is the okay right answer. Next, okay. Which center regulates swallowing, laughing, and vomiting? Okay, right answer. Which of the following performs dual function, both exocrine and endocrine? Option number A. Testis, ovary, pancreas. Right answer. BMR stands for. BMR stands for. C. Basic metabolic rate is the right answer. Sympathetic and parasympathetic both are the components of. Peripheral nervous system is the right answer. Spinal cord enclosed in body bony cage, sorry, cord. Ribs. Spinal cord ribs में होती है, vertebral column में. Minus करें सारे एक marks. मेरा दिमाग. Which hormones maintain calcium and phosphate level in the blood? Melatonin. Calcitonin. Okay, right answer. What is the function of glucagon? What is the function of glucagon? C. Decrease the blood sugar. Is the right answer? No? You wrong. Achha, wrong hai kyun? Insulin decrease karega, bhai sugar ko control karta hai. Wrong hai. What is the function of glucagon? Achet ho gaya. Which neuron carries impulse from receptor to brain? Sensory neuron is the right answer. The movement of plant, the movement of a plant part responds to the force of attraction exerted by the earth is called. B. Geotropism. Right answer. The main function of plant hormone called abscisic acid is to inhibit growth. Right answer. Okay. Okay. The growing seedling is kept in a dark room. A burning candle is placed under near for a few days. C. C. Okay, C is the right answer. A dandelion flower open to the petal during the daytime but close the petal. Okay. D. Photonasty. Right answer. Iodine is necessary for the synthesis of which of the following hormone? Thyroxine. Okay, right answer. In a reflex arc, the motor neuron passes the impulse to which member of the reflex arc? Effector muscles. Right. Point out the one which is not reflex action. Call the reflex action nahi hai. Beating of heart is not a reflex action. Right answer. Which of the following is not a male hormone? Estrogen is not a male hormone. Yes, right answer.
What is the function of olfactory receptors? To detect the smell. Okay, right answer. The stimulus of a touch is conveyed in a sensitive plant by C. Chemical. Electrochemical. Yes, from minus one. Okay. नहीं सर अभी खत्म हो गया तो ऐसे पूछ रहे हैं आप मुंह से नहीं नहीं निर्मला जी मैडम को लैब में भेजिए तुरंत ओके व्हिच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट आर ट्रू Yes, right on. Okay. Okay, brother? Last question. सेकेंड राउंड सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया है हम लोगों ने और थर्ड राउंड मैं बजर राउंड नहीं करवाऊंगा मैं थर्ड राउंड में डायरेक्ट क्वेश्चन करूंगा आपसे ठीक है मैं एक क्वेश्चन करूंगा और सबसे करूंगा ठीक है जिसे परफेक्टली उसका आंसर आएगा उसको ही नंबर दिया जाएगा नहीं ठीक है तो पहला क्वेश्चन मैं पूछ लेता हूं आपसे कि आफ्टर सफरिंग अ स्ट्रोक अच्छे से सुनना सब लोग आफ्टर सफरिंग अ स्ट्रोक अ पेशेंट कैन सी ऑब्जेक्ट एनीवेयर इन फ्रंट ऑफ हिम बट पे अटेंशन ओनली टू ऑब्जेक्ट्स इन हिज राइट फील्ड ऑफ विजन व्हेन आस्क्ड टू डिस्क्राइब दीज ऑब्जेक्ट्स ही हैज difficulty judging in the sight and distance which part of brain was likely damaged by the stroke फिर से समझना जल्दबाजी नहीं समझ में आया क्या पूछा हुआ है he has difficulty judging their size and distance which of the brain was likely damaged by the stroke with explanation देना है सिर्फ आंसर नहीं देना बताइए explanation yes left side नहीं बता पाए आप बताओ लोग के साथ बताना है माइक में बोले माइक में लोग के साथ बताइए गलत हो गया ऑक्सीपिटल लो नो यस गलत हो गया इन सब के माइनस वन करो यस लोब बताना है लोब लोब बताओ ऑक्सीपिटल क्यों हो गया यहाँ पे नहीं चल अच्छा देख भी रहा है तो विगल क्यों हो रहा है पैराटल लोब हो रहा है यहाँ पे ऑक्सीपिटल क्यों क्यों ऑक्सीपिटल नहीं ऐसा नहीं ऊपर वाली भी लाइन आपने सुनी है सो गया है घुमाया कुछ बोल रही है यस पैराटल लोब राइट राइट पैनल हाँ तो उसको जस्टिफाई करो माइनस करो इनका भी माइनस करो मतलब मैंने रीजन बोल दिया तो बस देख के ऑप्टिक को ऑक्सीपिटल हो जाएगा यही तो इसीलिए मैं क्वेश्चन बना के लाया और कोई पूछ सकता है यहाँ पे मैंने बोला जिसको कॉन्फिडेंस होगा वही बोलेगा और सबका माइनस कर दिया जाएगा चलिए दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं जैसे कि आपने उस टाइम पे बोला कि जो इंसुलिन होता है वो डिक्रीज करता है ब्लड शुगर आपने बोला था ना डिक्रीज करता है ब्लड शुगर अच्छा ब्लड में जब ब्लड में शुगर इंक्रीज होता है तब उसको कन्वर्ट करता है उसमें इसमें
ग्लाइकोजन में, ठीक है। अब ग्लूकागॉन क्या करेगा? माइक चालू करके इस चीज को कौन कंट्रोल करेगा ब्रेन में? अंदर इनको सिर्फ एक नंबर दिया जाए। माइक को बंद कर दिया चालू करके बोलने के टाइम। बताइए सबसे क्वेश्चन कर रहा हूं कि श्वान सेल को कौन प्रोड्यूस करता है पूरे न्यूरॉन में? हु प्रोड्यूसर द श्वान सेल इन द एक्सॉन एंड इन द न्यूरॉन? न्यूरॉन में एक्सॉन श्वान सेल होता है, उसको कौन प्रोड्यूस करता है? जो नहीं बताएगा उसका भी माइनस होगा अब इस क्वेश्चन में। अब जो नहीं बोल पा रहा है उसका सबका माइनस होगा। यस एक्सॉन में जो श्वान सेल होता है उसको प्रोड्यूस कौन करता है? सबके माइनस कर दो। माइलिन शीट बताया था, कहाँ होता है माइलिन शीट? किसने बोला, कब बोला? हमें तो रीजन नहीं दिया आपने, माइक में तो नहीं बोला होगा, मन में बोल लिया होगा तो बोल लिया होगा मन में। सब इनका एक माइनस करो और इन सबका भी। आप लोग माइक को चालू करके रखे, ऑफ क्यों कर दिया? आपको करो मजा, चालू करो माइक अपना। अगला ओके बताएं हमें कि जो एग्जॉन है, एग्जॉन में जो इंपल्स रन कर रहा है वो किस तरीके से मूवमेंट शो कर रहा है? मतलब कि मूवमेंट लीनियर मूवमेंट हो रहा है या किस तरीके का सॉलिटरी मूवमेंट हो रहा है, इस चीज को पूरा प्रूफ करना है। कौन प्रूफ करेगा? थोड़ा सा भी लैग करके नंबर कटवा दूंगा मैं, समझ लो पहले। कॉन्फिडेंस से बोलना है और एक भी परसेंट लैग नहीं होना चाहिए। यस चलो बोलो, इनसे पूछ लेते हैं। जैसे कि जब कोई भी इंपल्स आता है तो डेंड्राइट माइक में बोलो, माइक से तो बोल ही नहीं रहे। डेंड्राइट से सेल बॉडी में आता है, इसमें बोलना है। माइक को ऊपर करो और मुंह के पास ले ही ले। अरे ऊपर ऊपर उठाओ माइक को। हां अब बोलो, अब बोलो। बताइए सर, जो भी इंपल्स आता है वो डेंड्राइट से सेल बॉडी में आता है, सेल बॉडी से आते हुए वो एक्सॉन नेक से एक्सॉन में, जब एक्सॉन नेक तरफ आता है तो वहां पे माइलिन शीट और श्वान सेल प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, जो कि इलेक्ट्रिक शॉक रेजिस्टर होते हैं। ओके तो इंपल्स आता है उसमें जो सेल बॉडी से वो इलेक्ट्रिकल इंपल्स में कन्वर्ट हो जाता है, तो जब वो आता है सेल एक्सॉन नेक पर तब वो हीट रेजिस्टर है यानी और इलेक्ट्रिसिटी रेजिस्टर है जिसके वजह से इलेक्ट्रिसिटी वहां तक पास नहीं होती, तो इसलिए वो जो नोड ऑफ रेंडियर होता है उसे वो जंप करके सेडेंटरी मोशन करके वो आगे चल जाता है और आगे जाके सिनेप्टिक नर्व टर्मिनल नर्व पे वो केमिकल इंपल्स को चेंज होकर दूसरे नर्व तक जाता है। क्या मतलब होता है इसका? जो आपने बताया हीट रेजिस्टेंस होता है ना, वो इसका क्या मतलब होगा? मतलब वो इलेक्ट्रिक और हीट का इंसुलेटर। इंसुलेटर का मतलब ही पूछ रहा हूँ। देखा मैंने कहा था कि जब कुछ पता मतलब पूरा कॉन्फिडेंस नहीं हो तो मत बोलना। इनके दो नंबर माइनस करो। इंसुलेटर का मतलब क्या? क्या नहीं पास होने दे रहा? इलेक्ट्रिसिटी और गलत हो गया। चले बताए वो इंसुलेटर ट्रैक कर रहा है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल आ रहा है वो उस जगह पे अफेक्ट नहीं करेगा, स्वयं से रसकल गलत हो गया। इनका भी माइनस कर दो क्योंकि मेन बात तुमने नहीं बोली, इंसुलेटर की तरीके से क्यों नहीं काम कर रहा है क्योंकि वहां पे कुछ होता है। यस इंसुलेटर का मतलब आयन अंदर बाहर नहीं हो रहे, वहां क्यों नहीं हो रहे? इतना बेसिक पॉइंट है जो तुम लोग लैग कर गए। यस किसी को और पता है कॉन्फिडेंटली? आपको पता है कि श्वान सेल जो जो माइलिन शीट होती है वो इंसुलेटर की तरीके से काम करता है क्योंकि वहाँ रिसेप्टर ही नहीं होते, किसके? सोडियम पोटेशियम के। जब वो सोडियम पोटेशियम के वही रिसेप्टर नहीं होंगे तो अंदर आएगा कहाँ से? तो फिर जंप ही तो होगा और क्या होगा, आप समझे नहीं? वहाँ रिसेप्टर नहीं होंगे सोडियम पोटेशियम के, फिर कहाँ होंगे? नोड ऑफ रेंडियर, तभी तो वहाँ सॉलिडिटी मूवमेंट दिखाना चाहेगा वहाँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन ओके
Yes. What if we destroy acetylcholine receptor present on the axon dendritic area? What will happen if we destroy acetylcholine receptor present on dendritic area? कौन बताएगा विथ क्लैरिटी? इधर से कोई नहीं बताएगा, इन सबके भी माइनस करना है एक एक, ठीक है सर? If we destroy the acetyl choline in the dendritic area, the main function of the acetyl choline is to produce vacuoles. And when the production of vacuoles will stop, then the calcium ion which repel, and then the vacuoles get to the another synapse will not take place, and the electrical impulse will stop, and the transfer of electrical impulse will not happen. Okay, here I am. नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि आप मुझे बताएं कि लाइफ प्रोसेस में जो कार्डियक अरेस्ट होता है वो क्यों होता है? किसी को पता है कार्डियक अरेस्ट हार्ट करना बंद हो जाएगा, इसका किस किस चीज़ से लेना देना है, ब्रेन के किस पार्ट से लेना देना है, इसको बताओ, क्लियर करो। यस, इनवॉलंटरी एक्शन, द कंट्रोल ऑफ हार्ट बीट मेनली गोज़ टू द मेडुला ऑब्लोंगेटा। यस, द राइट आंसर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कितने हो गए सर, टोटल कितने हो गए? पांच क्वेश्चन और करूंगा मैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बताइए कि रिफ्लेक्स एक्शन एनिमल के अलावा क्या प्लांट में देखा जा सकता है? कितने लोग बता सकते हैं इसको? सिर्फ हाथ खड़ा करें कॉन्फिडेंटली। ओके आर्यन, नहीं देखा जा सकता है रिफ्लेक्स एक्शन? सर यस, रिफ्लेक्स एक्शन देखा जा सकता है। बताइए कौन सा रिफ्लेक्स एक्शन देखा जा सकता है? सर थिग्मोट्रोपिज्म। यस, थिग्मोट्रोपिज्म टच मी नॉट क्या है? टच मी नॉट, व्हेन वी टच द लीफ ऑफ द टच मी नॉट प्लांट, देन इट शोस दैट इट्स द थिग्मोट्रोपिज्म व्हिच इज आल्सो अ पार्ट ऑफ रिफ्लेक्स एक्शन। यस, राइट आंसर इनको दीजिए, और इन्होंने जो बताया था इनका एक माइनस करिए। ओके, सेवन नंबर क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, आप मुझे बताएं कि जो अगर मान लीजिए डायलिसिस बताया था आपको, डायलिसिस में बताइए कि डायलिसिस में जो ब्लड बाहर आता है, बॉडी के पूरे ब्लड को बाहर निकाल लेते हैं, उसको क्लीन करके फिर फ्रेश ब्लड को चढ़ाते हैं ह्यूमन के अंदर, वो जो ब्लड बाहर आता है आप देखते हैं कि ब्लड बाहर आता है तो उसको जम जाता है, मगर वो तो ब्लड बाहर निकालने और जम क्यों नहीं रहा, क्लॉट क्यों नहीं हो रहा है, व्हाट इज द रीजन? पहले इधर देखते हैं कितने लोग बताएंगे। थोड़ी सी चोट लगने पे ब्लड बाहर आता है, जम जाता है ना, क्लॉट हो जाता है, तो डायलिसिस में तो पूरा ब्लड निकालते हैं बाहर, वो क्यों क्लॉट नहीं होता और एक तरफ चढ़ा देते हैं? व्हाई बताया ना डायलिसिस में? यस, in the process of dialysis, when the blood is taken out, which is at 0 degree temperature, then it doesn't float because there is a anticoagulating element. Yes. This is anti. Yes, anticoagulant substance is used, which is called heparin. Right. Now we are moving to the eight number question. Okay. आप मुझे बताएं कि अगर nephron के अंदर किसी भी अगर water का concentration high हो जाएगा, तो urine बहुत डार्क होगा या बहुत लाइट होगा? यस, जब यूरिन अंदर वाटर हाई हो जाएगा तो हमारा जो यूरिन होता है वो लाइट हो जाएगा, क्योंकि उसमें जो सॉल्यूट कंपोनेंट होते हैं और वो बहुत कम आता है, मतलब जो सॉल्यूट वाटर है वो कम आएगा। ओके सर, इनको राइट दीजिए। ठीक, नाइन नंबर क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन पूछूंगा, दो क्वेश्चन और पूछूंगा, इसके बाद खत्म करते हैं। अगला क्वेश्चन ये है,
कि ये बताया हमें कि डाइजेशन में ऐसा कौन सा ग्लैंड है जिसमें किसी भी तरीके का कोई एंजाइम प्रेजेंट नहीं है पूरी डाइजेस्टिव ग्लैंड में। सिर्फ इन लोगों से आंसर है आपसे नहीं, इन लोगों से। डाइजेशन सिस्टम में एक ऐसी ग्लैंड है जिसमें किसी भी तरीके का कोई एंजाइम नहीं है मगर वो पार्टिसिपेट कर रहा है डाइजेशन में। यस, बताना तो अच्छे से बताना, ठीक है? करो आप बताओ। लार्ज इंटेस्टाइन बता रही है। क्या ये ऑप्शन सही है? ऑडियंस बताएं आप। नहीं है, इनका माइनस करिए। एक ग्लैंड है ना, गॉल ब्लैडर, सुना है? बाइल जूस में बाइल सॉल्ट का क्या एंजाइम होता है? ये क्या है क्वेश्चन, ठीक है? लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस डिबेट की लास्ट क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा हूँ, और सिर्फ एक ही क्वेश्चन और जो कि बहुत बढ़िया है वो ये है कि आप बताएं कि कौन सी ऐसी लाइफ प्रोसेस है जिसके बिना हम मतलब मरेंगे नहीं। बताएं क्यों? यस, इज द राइट आंसर, इनको दीजिए। ओके, थैंक यू सो मच। तो मार्क्स आ गए आपके बायोलॉजी का फाइनल मार्क्स, राजमौर्य 47, मजर 64, परसान 54, अनुज 27, हुमेरा 53, साइस्ता 38, प्रगति सा 44 एंड मंदसा 39, जिसमें हमारे आज के विनर है मजर। अब मैम आएगी और अवार्ड देगी इनको। आइए मैम, पहले आएंगे हमारे इंग्लिश क्विज के विनर रेहान अकबर। हाँ रुक जाइए, ठीक। कॉन्ग्रेचुलेशन टू रेहान अकबर। और हमारे आएंगे बायोलॉजी के विनर मजर। राइटिंग विनर जब विकल और ऐसे विनर रहे जो टिक मारे हैं ना वही। तो इस वीक के राइटिंग और ऐसे विनर भी हमारे बीच है, क्लास 8, 9, 10 तीनों का कंबाइन ऐसे राइटिंग होता है, जिसके विनर है क्लास 8 की आलिया मेविस। चलिए आलिया मेविस प्लीज। वही साइड में खड़ी, क्लास 3 की है। हाँ सब हमारा राइटिंग टेस्ट मेरा जो 1 to 10 होता है, तो आज संडे होने के कारण हर क्लास के बच्चे तो नहीं है, उनको बाद में मिलेगा, लेकिन जो अवेलेबल है उनको दिया जाएगा। क्लास 3 का राइटिंग टेस्ट हुआ था, जिसमें थर्ड में थी अलिस्मा अंसारी, सेकेंड में थी खुशबू पटेल, और इस वीक की विनर है आयशा परवेज। प्लीज कम। फिर क्लास 4 की विनर अवेलेबल है, थर्ड में थे वंश कुमार, सेकंड में थे तफसीर अहमद, और क्लास 4 की विनर है इस वीक के लिए चांदनी कुमारी। चांदनी कुमारी, फिर हमारे पास अवेलेबल है विनर क्लास 8 के, क्लास 8 में थर्ड आई थी अंजलि कुमारी, सेकेंड थी पम्मी पटेल, और इस वीक की विनर है मनीषा यादव। राइटिंग टेस्ट, अब हमारे पास क्लास 10 के विनर भी है, थर्ड आई है गुनगुन कुमारी, सेकेंड हुमेरा सबीर, और इस वीक की विनर है राइटिंग टेस्ट की
क्लास 10 की मंदसा आफ्ताब आइए। हेलो जी आप लोग, सब लोग थोड़ा एक लाइन में खड़े हो जाएं। चलिए